आज मैं आईफिल टावर क्लीनिंग करूँगा, उसके बाद रिपेयरिंग भी करना पड़ेगा। बहुत टूट गया नीचे से। आइए देखिए मैं कैसे करता हूँ। बहुत दिन से सफाई नहीं किया हूँ, इसलिए देखिए कितना धूल जम गया, कलर भी एकदम फेड हो गया है। चलिए करते हैं, अभी टूट भी गया बहुत सारे।